हाय फ्रेंड्स। आज का हमारा टॉपिक है टिनिटस। टिनिटस में क्या होता है ना कि कानों से सन की आवाज़ आती है, साई साई सुनाई देता है। तरह तरह की आवाज़ें होती नहीं है, बट उस पेशेंट को लगता है ना कि उसके कान में तरह तरह की आवाज़ें आ रही हैं। इसे टिनिटस बोलते हैं। गंभीर बीमारी है। खास करके ये इसका कारण अगर आप देखेंगे ना तो ये कानों का रोग ना होके ये किडनी से संबंधित रोग है। एक्चुअली जब हम ओवर वर्क करते हैं ना, आप खास करके देखिएगा, ये वैसे आदमी को आएगा, आप उसके हिस्ट्री में जाइएगा। ओवर वर्क, ओवर स्ट्रेस, ऐसे जो लोग इसके साथ जीते हैं उनको ये टिनिटस काफ़ी होता है। एक्यूप्रेशर के सहारे आपको बता रहा हूँ, आप करिएगा, बहुत लाभ मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले एक प्रार्थना है, सब्सक्राइब जरूर करिएगा, खूब शेयर करिए। देखिए ये वाला ना, खास करके दोनों हाथ में करिएगा। ये देखिए मैंने इसको कलर कर दिया है। इस जगह को ना हाथ से आपको दबाना है, इस तरह से आपको सुबह शाम इसको करना है। एक आपको अब ना एक्यूप्रेशर में थोड़ा ऊपर लेके चलता हूँ क्योंकि रोग भी बड़ा है। और इस तरह से ना पेपर टेप मिलता है मार्केट में, ये देख लीजिए पेपर टेप। आप बोलेंगे मेडिकल हॉल के ऊपर 15-20 रुपये का एक टेप आएगा। उस टेप पे ना एक मेथी का दाना मैंने साटा है। देखिए बहुत क्लोज लेके जा रहा हूँ, ये मेथी का दाना है। इसको करना क्या है ना, उंगली में आपको ये पोजीशन बहुत ध्यान से रखना है। ये देखिए मैंने ब्लू टिक किया हुआ है, ये जॉइंट के ठीक नीचे जहाँ पे ब्लू टिक है ना, ठीक मेथी का दाना आप वहीं रखिएगा। मैं करता हूँ इसको। देखिए मैंने मेथी का दाना वहाँ लगाया और इस टेप को मैंने साट लिया। थोड़ा सा प्रेशर देते हुए साटेंगे ताकि वहाँ पे प्रेशर पड़ता रहे। ये यहाँ पे देखिए ये मेथी का उभार समझ में भी आ रहा है। मैं थोड़ा पेन भी कर देता हूँ, इसको पेन से कलर कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में, इसका लोकेशन गड़बड़ नहीं होना चाहिए। मेथी जो होगा वो वहाँ पे पॉइंटेड होगा और उसके ऊपर आप पेपर टेप लगा देंगे। एक ये करेंगे, बहुत बेहतरीन पॉइंट है। और ये जो मैंने हाथ पे 2 जगह कलर किया है, इसको अपने हाथ से प्रेशर देंगे। आप करके देखिए, टिनिटस में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक चीज़ बोलूँगा, थोड़ा सा ना प्रेशर लेना कम करिए, टिनिटस में आपको सुधार मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके बहुत काम आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।